भारत में राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण (NDMA) ने देश की नई आपातकालीन चेतावनी प्रणाली का परीक्षण किया। मोबाइल उपयोगकर्ताओं को उनके एंड्रॉयड और आईफोन डिवाइस पर एक आपातकालीन अलर्ट प्राप्त हुआ, जिसमें एक तेज बीप और एक फ्लैश संदेश शामिल था। परीक्षण का उद्देश्य सिस्टम की प्रभावशीलता का मूल्यांकन करना और किसी भी संभावित समस्या की पहचान करना था। अलर्ट सेल ब्रॉडकास्टिंग सिस्टम (CBS) के माध्यम से प्रसारित किया गया था, जो मोबाइल ऑपरेटरों को एक निर्दिष्ट क्षेत्र में सभी फोन पर टेक्स्ट संदेश भेजने की अनुमति देता है।